यदि आपको भी खर्राटे भरने की समस्या है तो आपको करना होगा ये काम, क्योंकि आप नहीं जानते कि आपके खर्राटे भरने से आपसे ज्यादा आपके घर वाले परेशान हैं। तो खर्राटों से छुटकारा पाने के लिए आपको ये करना होगा कि रात को सोते समय अपनी दोनों नासिकाओं में सरसों के तेल की एक एक बूंद डालनी है, या आयुर्वेदिक एक तेल आता है अणु तेल, उसकी एक एक बूंद डालनी है। इसके अलावा 5 से 7 दिन तक आपको लगातार स्टीम लेनी है, उबलते हुए पानी में 1 चम्मच अजवाइन की डालकर।